लें गाइस बाज़ार से निकलिए क्लब पैड के लिए। आज हम लाए हैं ये खाने की चीज़ें जिसमें मिर्ची है, मटर है और बंद गोभी का छिलका, और साथ में लाए हैं हम ये तंदूर की मिट्टी। इसके अंदर बहुत सारे ज़्यादा मिनरल्स होते हैं, जो ये खाएंगे तो ब्रीड अच्छी होगी। अब ये डालते हैं हम इन्हें, ये डाल दी हमने इन्हें। वो फीमेल बैठी हुई है इन लोगों में, मेल भी साथ अंदर गया होगा। हम इसमें डालते हैं अब हम मिट्टी, ये दी हमने डाल, ये रख दी हमने अंदर। अब ये निकल के खाएंगे और फिट हो जाएंगे।